प्रणाम। ओम नमः शिवाय। आप धर्मपुर में जो महाशिवरात्रि पे और शिव महापुराण के जो यज्ञ वहाँ पे हो रहे हैं गुरुजी बटुक जी भाई व्यास के सानिध्य में, और आप काबरा जी जो वहाँ पे आप जो ब्लेसिंग ले रहे हैं और सभी को आगे स्प्रेड कर रहे हैं, तो आप थोड़ा वहाँ के बारे में बताइए आप। महाशिवरात्रि के पवन पावन पर्व पर सबसे पहले तो सभी माहेश्वरी बंधुओं का, पूरे विश्व के सभी बंधुओं का इस महामारी कोरोना काल में भगवान रुद्रेश्वर सबकी सहायता करे, सुरक्षित रखे, हेल्दी रखे, इसके लिए अभिनंदन बहुत बहुत आप सभी का। और भगवान रुद्रेश्वर के चरणों में शीश नमाते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि धर्मपुर में जहाँ की बटुक भाई जी व्यास जो गुरुजी और जो शिव कथाकार इंडिया के माने हुए, उनके द्वारा ये 9 लाख रुद्राक्ष का 15.25 फीट ऊपर बड़ा साक्षात जो मेरे पीछे रुद्रेश्वर महादेव के दर्शन आप सब कर रहे हैं। शायद मेरे हिसाब से अगर आप वर्चुअली भी दर्शन करें तो आपका जीवन धन्य हो जाएगा। कहते हैं कि ये तो अभी तो वर्चुअल का जमाना है, और चाहे साक्षात्कार करो चाहे वर्चुअल करो, आप विश्व में बैठे हुए कहीं पर भी बैठे हो, आप किसी भी कंट्री में बैठे हो, अगर आप इस रुद्रेश्वर महादेव के दर्शन कर लेंगे तो इस कोरोना की महामारी में मुझे लगता है कि सभी अपना जीवन सफल कर सकेंगे। ये महाशिवरात्रि का पर्व हर वर्ष गुरुजी बटुक भाई जगह जगह पर करते हैं, और ये 35वां साल है गुरुजी का महाशिवरात्रि का पर्व। उन्होंने 31 फीट तक भी बनाए हैं, करीब 51 लाख रुद्राक्ष के। आज 15 फीट है, 9 लाख रुद्राक्ष के। चूंकि कोरोना काल है, समय की अपनी मांग है और सीमाएं हैं, सारे परमिशन की जरूरत है, इसलिए गुरुजी ने सब नियमों का पालन करते हुए ये अभिषेक, हवन, रुद्रेश्वर महादेव, महारुद्राक्ष, रुद्रेश्वर महादेव की पूजा अर्चना सबका समय अनुसार 9 दिन का कार्यक्रम रखा है। ये कार्यक्रम 4 तारीख से चालू हुआ, जो 12 तारीख को समाप्त होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस कार्यक्रम का लाइव आस्था चैनल पर 12 से 3 बजे तक प्रतिदिन आप देखने को, अगर आप इच्छुक हो तो मिल सकता है, क्योंकि आस्था चैनल पर लाइव आ रहा है। मुझे आपको हवन कुंड और हवन यज्ञशाला है उसके दर्शन कराने में भी बड़ा आनंद आ रहा है, क्योंकि जहाँ यज्ञ होता हो भगवान शिव के समक्ष, वहां कहना ही क्या, 9 ग्रह देवता बैठे हैं, सारी देवी देवताओं के उपलक्ष्य में उपस्थिति में हमने सवेरे अभिषेक किया। बड़ा आनंदमयी जीवन रहा, बड़ा आनंदमयी वातावरण रहा। और धर्मपुर तो एक धर्म नगरी है, जहाँ काफी मतलब बटुक भाई जैसे, बटुक भाई के जो बड़े भाई साहब है पंकज भाई, भरत भाई और शरद भाई, पूरा परिवार ही इसमें तल्लीन है। मैं क्या बताऊं आपको, आप सभी का जीवन धन्यमय हो, यही भगवान शिव से मैं मेरी तरफ से, काबरा परिवार की तरफ से और पूरे मित्र मंडली की तरफ से भगवान शिव के चरणों में प्रार्थना करता हूँ। जय महेश, ओम नमः शिवाय। जो रुद्राक्ष से शिवलिंग जो बना है, और जो भी भक्त स्पिरिट से
और भगवान को जो नमन कर रहा है, तो जैसे आपने कहा कि विश्व के कोने में कहीं पे भी हो उसको बहुत उस भगवान की जो ब्लेसिंग है वो मिलेगी। और आपने जो अभिषेक किया है उसके थ्रू सभी सारी जो ग्लोबल अपनी कम्युनिटी है उसको कोरोना काल में स्पेशली जो जितना उसका ब्लेसिंग भगवान का जो आशीर्वाद मिलेगा और जो गुरु जी का आशीर्वाद मिलेगा और जो भावनाएं हैं वो जो फैलेगी वो बहुत ही हाँ। अरुण जी, हाँ जी, आप तो धन्य हो ही गए, आप तो धन्य हो ही गए। मैं तो कहूँगा आपने मिडनाइट में भी, मध्य रात्रि में भी जागकर इतनी तकलीफ देखकर इतना मतलब इच्छुकता जगाई, मुझे बड़ी खुशी है। और आपके माध्यम से पूरा संसार इसका लाभ लेगा, सारे शिव भक्त इसका लाभ लेंगे और इस कोरोना महामारी के काल में भगवान के चरणों में शीश नवाते हुए सफलता, इस बीमारी से सुरक्षा और स्वस्थ रहेंगे, यही प्रभु से प्रार्थना है। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद कि वहाँ पे आपके माध्यम से और जो गुरु जी का जो यज्ञ और भगवान की जो ब्लेसिंग सभी शिव भक्तों को मिल रही है, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद गुरु जी और भगवान शिव को बहुत बहुत नमन प्रणाम। मैं 5 मिनट बाद, हाँ जी, 5 हाँ मिनट जी, बाद गुरु जी से आपका साक्षात्कार हाँ जी, हाँ जी, वो अभी बिजी है, 5 मिनट बाद। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मैं कॉल करूंगा। हाँ, धन्यवाद। हाँ, ओम नमः शिवाय।